भी एक तरह की आवाज़ आ रही है मेरी गाड़ी में से। आप लोगों को एक बार साउंड सुना देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगी क्या है क्या नहीं है। एक बार आप साउंड चेक करो। इसका आवाज़ आ रही है एक तरह की कट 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 बहुत बुरी तरह से साउंड आ रही है। ये साउंड बहुत गलत साउंड आ रही है। अब पूरा आप आराम से सुनो पहले। अब इसको चेकआउट करते हैं, इसका टेंशनल चेंज करके देखते हैं। अगर आवाज़ चेंज हुई तो ठीक है, अदरवाइज़ फिर दोबारा सर्विस सेंटर के चक्कर लगाने पड़ेंगे अगर कुछ नहीं है तो। अभी आप देख रहे हो ये पुराना टेंशनर है, इसमें जो कट्स हैं इसकी वजह से निशान फोकस कर तो इस पर निशान पड़ जाते हैं। पर अभी अपना सही है। फिर भी मैंने कि अपग्रेड पार्ट अपना ये वाला है जो एकदम हाइड्रोलिक वाला है। तो अभी इसको ला के देखते हैं आवाज़ कम होती है कि नहीं। अगर नहीं होती है तो फिर दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है अपनी गाड़ी में। हो सकती है कभी? नहीं नहीं, यही प्रॉब्लम है भाई, इसके अंदर कुछ गड़बड़ है। ये देखो, ये काम करता है ऐसे, इसके अंदर स्प्रिंग रहता है। ये देखो, इसके अंदर स्प्रिंग रहता है और हाँ, तो मुझे लग रहा है ना निकालते टाइम में कोई गड़बड़ कर दिया इन दोनों ये को। टाइमिंग चेन को टाइट करके रखता है और ये पहले ही इतना अंदर दबा हुआ है। हाँ, तो ये टाइमिंग चेन टाइट इन्हें नहीं ख़राब कर दिया। ये हो सकता है, ये दब नहीं रही है। ये दबी नहीं रही है और स्प्रिंग निकला हुआ है, या आई डोंट नो क्या किया हुआ है। जो भी है, अब इसको चलो रिप्लेस करके देखते हैं कैसे आवाज़ आती है। अब आप लोगों को जो आवाज़ आ रही होगी वो देखो डिफरेंट आ रही होगी टोटली। आपको एक बार मैं सुना देता हूँ बगल से। अभी वाली आवाज़ आ रही है आपको, अभी वाली आवाज़ आएगी आपको। तो इससे ये मालूम पड़ता है कि जो टेंशनर है नया वाला प्रॉपर काम कर रहा है। लेकिन जो बैलगाड़ी जैसी आवाज़ आ रही है तो वो नहीं आ रही है, पर अभी भी आ रही है थोड़ी बहुत। आई होप सो कुछ और प्रॉब्लम है वो उसको देखते हैं, सॉर्ट आउट करें क्या है। लेकिन हाँ, ये जो बड़ी साउंड आ रही थी, बैलगाड़ी जैसी साउंड आ रही थी, वो बंद हो चुकी है अपनी बाइक में एज इट इज़ नाउ। तो अगर आप लोग भी चाहते तो इसको अपडेट कर सकते हैं। मैं इसको आपको पार्ट नंबर शेयर कर देता हूँ आपको साथ इसका। ये इसका पार्ट नंबर है और इसका MRP है 680 रुपये। और ये कंपनी में ऑर्डर कर सकते हैं आप लोग जाके। ऐसे इंफॉर्मेटिव कंटेंट देखने के लिए प्लीज़ फॉलो करें ADV राइडेजित। और आगे भी आप लोगों को ऐसे बना रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर लें हम लोग को जल्दी से जल्दी।